नगदी 21 रुपये के साथ इनाम आई हुई है। इनामों के लिए धन्यवाद। और लीजिए कहते हैं कि सिगरेट अगर पीना हो तो 20 रुपयों कभी खांसी नहीं होगी। सिगरेट अगर पीना हो तो 20 रुपयों कभी खांसी नहीं होगी। अब प्यार अगर करना हो तो दिल्ली में जज के बेटी से करो, कभी फांसी नहीं होगी। और लीजिए कार्यक्रम गीतों, गजलों, नृत्यों पर हंसनों का ये डांस प्रोग्राम का आप बारी बारी से आनंद और मजा उठा रही हैं। और आप लोगों ने ट्वीट किया है श्री आनंद म्यूजिकल ग्रुप एंड डांस पार्टी जो कि कमरिया मदनपुर के बैनर तले। और लीजिए हमारे इस अभिनय का, इस नाटक का दृश्य ओपनिंग आप तमाम के बीच हमारे इस बस गढ़ा परिषद के द्वारा चालू और शुरू होने ही वाला है। आप कृपया शांति सहयोग करें आज के इस सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रोग्राम में। और लीजिए हमारे डायरेक्टर महोदय जी आपसे अनुरोध है कि आप अपने कार्यक्रम के साथ अपने एक्टर को हमारे रंगमंच तक भेजने की कृपा करें। और इस दृश्य के बाद हम फिर से लौटेंगे आप तमाम के बीच प्लेबैक प्रस्तुति कार्यक्रम अपने मिस अनुप्रिया जी के माध्यम से एक बेहतरीन सा खूबसूरत सा प्लेबैक डांस प्रोग्राम के साथ। और लीजिए और कुछ अर्ज करते हैं आप तमाम के लिए, क्योंकि कुछ विलंब है। कहते हैं कि हमने भी प्यार किया था, थोड़ा नहीं बेशुमार किया था। मैंने भी कभी प्यार किया था, थोड़ा नहीं बेशुमार किया था। दिल टूट कर ही रह गया, दिल टूट कर ही रह गया जब उसने कहा कि अरे हमने तो मजाक किया था। लीजिए जारी है पहले ही कार्यक्रम आपके बीच आज के अभिनय का ये अब का अगला दृश्य लाइव और दृश्य जारी होंगे आपके बीच हमारे बस गढ़ा की ओर से।